हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का हमारी एक नई स्टोरी में स्वागत है, क्योंकि आज की स्टोरी में हम सावन महीने की कुछ खास बातें जानेंगे। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और हमारे मोटिवेट होने के लिए आप वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा। मार्कंडू ऋषि के पुत्र मार्कंडे ने लंबी आयु के लिए सावन मास में ही घोर तप कर शिव की कृपा प्राप्त कर ली थी, जिससे मिली मंत्र शक्तियों के सामने मृत्यु के देवता भी यमराज भी नमस्तक हो गए थे। भगवान शिव को सावन का महीना प्रिय होने का अन्य तथा कारण यह भी है कि भगवान शिव सावन के महीने में पृथ्वी पर अवतरित होकर अपनी ससुराल गए थे और वहां उनका स्वागत अर्थ और जलाभिषेक से किया गया था। माना जाता है कि ये प्रत्येक वर्ष सावन माह में भगवान शिव अपनी ससुराल आते हैं और भूलोक वासियों के लिए शिव कृपा पाने का यह उत्तम समय भी होता है। और माना जाता है, कहते हैं, पौराणिक कथाओं में वर्णन आता है कि इसी सावन मास में समुद्र मंथन किया जाता है। समुद्र मथने के बाद जो हल विसल निकलता है, उसे भगवान शिव ने कंठ में समाहित कर सृष्टि की रक्षा की है। लेकिन विस्पान से महादेव का कंठ नील स्वर्ण हो गया था, इसी से इनका नाम नीलकंठ महादेव पड़ गया था। विष के प्रभाव को कम करने के लिए सभी देवी देवताओं ने इन्हें जल अर्पित किया था, इसलिए शिवलिंग पर जल चढ़ाने का खास महत्व भी होता है। यही वजह है कि श्रवण मास में भोले को जल चढ़ाने से आपकी सारी मनोकामनाएं भी पूरी हो जाती हैं। कहते हैं मेरे दोस्त, शिव पुराण में उल्लेख भी है कि भगवान शिव स्वयं ही जल हैं, इसलिए जल से उनकी अभिषेक के रूप में आराधना भी की जाती है और आपको मुंह मांगे फल भी मिलते हैं, इसमें कोई संदेह भी नहीं है। शास्त्रों में वर्णित है कि सावन महीने में भगवान विष्णु योग निंद्रिया में चले जाते हैं, इसलिए यह समय भक्तों साधु संतों सभी के लिए अमूल्य होता है और यह चार महीने में होने वाला एक वैदिक यज्ञ है, जो एक प्रकार का पौराणिक व्रत भी होता है, जिसे हम चौमासा भी कहा जाता है। तत्पश्चात सृष्टि के संलग्न में उत्तरदायित्व भगवान शिव पुराण ग्रहण करते हैं, इसलिए सावन में प्रधान देवता अर्थात भगवान शिव बन जाते हैं। तो ये थे सावन महीने की कुछ खास बातें। अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के जय हिंद, वंदे मातरम।